Praise the Lord and brothers and sisters and greetings in the name of the Lord Jesus Christ. आप सभी को जय मसीह की भाइयों और बहनों और प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं आप सबका अभिवादन करता हूं. This is our weekly Bible study hour. और ये हमारा साप्ताहिक बाइबल अध्ययन का समय है. And God bless you all and greetings to all of you from Lifespring Assembly लखनऊ. और परमेश्वर आप सबको आशीष दे और लाइफस्प्रिंग असेंबली की कलीसिया जो कि लखनऊ में मौजूद है हमारी ओर से आप सबको ढेर सारा प्यार और अभिवादन. We have been studying First Corinthians. और हम पहला कुरिन्थियों की पत्री पर अपने अध्ययन को रखे हुए हैं. A very important book letter Paul wrote to the Corinthian church. और एक बहुत ही महत्वपूर्ण पत्री जो पॉलस स्पिरिट ने कुरिन्थ की कलीसिया को लिखी. Corinthian church had all the gifts of the Holy Spirit. और कुरिन्थ की कलीसिया के पास पवित्र आत्मा का हर एक वरदान था. Unfortunately, लेकिन दुर्भाग्यवश, instead of taking advantage of this situation and becoming more spiritual, they became more carnal and divided. Iski bajaye ki wo is paristhiti ka aur fayda uthaye aur aatmik bante chale jaye wo aur sansarik bante chale gaye sharirik bante chale gaye. And the church was a church of many problems. Aur ye kalisiya kai sari samasyaon ki kalisiya thi. And I wish that you will encourage other fellow believers of other churches, other denominations to log into this study and listen, because the problems that Apostle Paul dealt with in this local church can be seen everywhere today. क्योंकि मुझे पूरी आशा है कि आप दूसरे भाइयों बहनों और विश्वासियों को भी प्रोत्साहित करेंगे क्योंकि वो इस अध्ययन का भाग बने क्योंकि उस समय की कलीसिया में जो ये समस्याएं थी वो आज के दिन भी मौजूद हैं. And this was a church in the first century. और ये कलीसिया पहली सदी की एक कलीसिया. Some of you may wonder why this is 21st century or 22nd century. और आप में से कुछ लोग ये कहेंगे या सोचेंगे कि अब तो 21वीं सदी है या 22वीं सदी शुरू होने पर है. But my friends, the problems we are facing are the same today. And it is more. लेकिन मेरे मित्रों जिन समस्याओं का सामना आज हम करते हैं वो भी ऐसी ही है जैसे पहली सदी की. So it is very, very relevant for today. और इसलिए आज के समय के लिए ये बातें बड़ी ही हमारे लिए मायने रखती हैं. And by learning the answers and the solution that Apostle Paul described in this book. और उन बातों को सीखने के द्वारा जो पॉल स्पिरिट ने इस किताब में दिखाया और बताया are profitable for us today as well. वो हमारे लिए भी लाभ की बातें हैं आज के दिन. And so in our till last Wednesday we have been dealing with discipline in worship. और पिछले बुधवार के हमारे अध्ययन तक हम बात कर रहे थे कि आराधना में अनुशासन होना कितना जरूरी है. Including Lord's Supper. जिसमें प्रभु भोज भी सम्मिलित है. And Apostle Paul even rebuked the Corinthian church for being so carnal and divided. Paul spirit ne Corinth ki kalisiya ko daantha fatkara bhi ki wo kaise aise roop se sharirik bante chale gaye. We found there have been a spirit of division and a spirit of heresy. हमने देखा किस प्रकार से विभाजन का आत्मा और झूठी शिक्षाओं का आत्मा वहां काम करता था. And a spirit of self-deception. और धोखा देने का आत्मा खुद को. And spirit of selfishness and self-indulgence. और स्वार्थी होने का आत्मा और स्वार्थ स्वयं को लोभ और लुभावनी बातों में देने का आत्मा. There was drunkenness. और वहां पे पियक्कड़पन था. And neglecting the poor. और गरीबों का तिरस्कार था. Irreverence and carelessness. और वहाँ पर कोई सावधानी नहीं और बिना किसी भय के वो कलीसिया. They didn't care about protecting the sanctity of the church. और वो कलीसिया की शुद्धता को बरकरार रखने के लिए कोई चिंता नहीं करते. And by the practice of unthoughtfulness and carelessness in approaching the Lord's Supper. और प्रभु भोज के निकट आने के द्वारा बड़ी हल्की रीति से बिना जांचे और परखे. So Apostle Paul dealt with all that. तो पॉल स्पिरिट ने इन सारी बातों के विषय में उस अंतिम 11वें अध्याय के अंतिम भाग में बात की. And don't you think that we all need these teachings today? क्या आप सबको नहीं लगता कि इन शिक्षाओं की आवश्यकता हमें भी आज के दिन है? If you are a pastor and a minister of the gospel, I advise you
to log into this study teaching in the YouTube and listen to Apostle Paul's solution to all these problems. और अगर आप एक पासवान हैं, एक शिक्षक हैं, तो मेरा पूरा विनती और निवेदन है कि आप भी इस अध्ययन को देखें, सुनें और अध्ययन करें और सीख करके दूसरों को सिखाएं. So we have completed up to chapter 11. और इसलिए पहला कुरिन्थियों उसके 11वें अध्याय तक हमने अपने अध्ययन को समाप्त कर लिया. And now let us come to chapter 12. और आइए अब हम 12वें अध्याय की ओर बढ़ें. Chapter 12 verse 1 to chapter 14 verse 40 is another division in the letter. और पहला कुरिन्थियों की पत्री में एक और विभाजन हम देखते हैं, जिसे पहला कुरिन्थियों 12वां अध्याय पहले वचन से लेकर के पहला कुरिन्थियों 14वां अध्याय और 40वें वचन तक ये भाग मौजूद है. Now these three chapters deal with the operation of the gifts of the Holy Spirit. और ये तीन अध्याय बात करते हैं पवित्र आत्मा का चलन जो कि कलीसिया में होता है. And that means within the body of Jesus Christ. कि प्रभु यीशु मसीह की देह के भीतर जो पवित्र आत्मा का वरदानों का चलन होता है. Remember Jesus Christ is the head. और याद रखिए प्रभु यीशु मसीह कलीसिया का सिर है. And the church is his body. और याद रखिए कलीसिया उसकी देह है. And so let us now look into this this passage in these three chapters. और आइए इन सारे अध्यायों वचन के भाग को इन तीनों अध्यायों में हम देखेंगे. And find out about these gifts and the operation of these gifts in the church. और हम ढूंढेंगे उन आत्मिक वरदानों के विषय में पढ़ेंगे और कैसे ये आत्मिक वरदान कलीसिया के बीच में काम करते हैं. A lack of a proper understanding of this subject is the cause of much confusion and misunderstanding among God's people. और इस विषय के में जो अज्ञानता है या पूरा ज्ञान लोगों को नहीं है, वो गलत फहमियों को परमेश्वर के लोगों के बीच में लाता है. And therefore there is confusion. और इसीलिए लोगों के बीच गलतफहमियां हैं. Misunderstanding. और गलतफहमियां और वो पता ही नहीं कि क्या चल रहा है. And false understanding. और झूठी समझ या गलत समझ. There are four things I want to mention here. और चार ऐसी बातें हैं जिन्हें मैं आपके सम्मुख रखना चाहता हूँ. Therefore. और इसलिए. There is the danger of being ignorant about the gifts. और इसलिए एक खतरा है कि वरदानों के विषय में हम ऐसे स्वभाव रखें कि हमें पता ही नहीं कुछ. So basically, I'm going to mention four major dangers. और इसलिए मैं चार खतरनाक बातों को या जो चार बातें जो खतरे की हैं उनको आपके सम्मुख रखूं. The danger of being ignorant. और वो खतरा जब हम परमेश्वर के वरदानों के प्रति हल्की रीति से जीते. Secondly, दूसरी बात. There is also the danger of being carried away to false worship. एक खतरा ये भी है कि हम झूठी आराधना में करने में लग सकते हैं. And today this false worship is increasing everywhere. और आज के दिन ये झूठी आराधना हर जगह बढ़ती जा रही है. And in all these places they are overemphasizing the gifts of the Holy Spirit. और इन सारे अलग-अलग स्थानों पर ये पवित्र आत्मा के वरदानों के ऊपर जितना बाइबल अनुसार उसे कहीं ज्यादा बड़ा चढ़ाकर अति रूप से उसे बताते हैं. And a false understanding और झूठी समझ will naturally result in a false worship. वो जो गलत समझ है वो स्वाभाविक रूप से गलत आराधना को लेकर के आएगी. Thirdly, तीसरी बात. There is the danger of speaking false messages. और एक खतरा है झूठे संदेशों को बोलने का. When you are ignorant and don't know what exactly the Bible means when it says something, that will naturally lead to false teaching. And false giving out false messages. और जब आप ना समझी के साथ बाइबल के वचनों को या वचन के भागों को बिना समझे और जाने संदेश देते हैं, तो एक खतरा ये भी आ जाता है कि एक गलत संदेश हम लोगों तक पहुंचाएं. So there is the danger of false messages. और इसलिए ये खतरा है गलत संदेशों का. And fourthly, और चौथा, there is also the danger of speaking the truth apart from the Spirit.
और एक खतरा ये भी है कि हम सत्य को बोलते तो बोलेंगे लेकिन आत्मा के बिना। And when the spirit is absent, और जब आत्मा हमारे संग नहीं होगा, the speaking will have a lot of flaws. तब बोलने में भी कई सारी गलतियां होंगी। And the Corinthian church was facing several problems that were about to rip the church apart. और कुरिन्थ की कलीसिया कई सारी समस्याओं का सामना कर रही थी, जो कलीसिया को फाड़कर या विभाजित करने को तैयार थी। About dividing the church. और कलीसिया को बांटने में तैयार। Let me give you one warning. एक चेतावनी मैं आपको देना चाहता हूँ। No properly saved person who is a part of a congregation. और कोई भी सही ढंग से बचाया हुआ व्यक्ति जो किसी सभा का स्थानीय कलीसिया का भाग है। You cannot be a part or a party of dividing the church. तब आप किसी भी समूह का या खुद किसी भी विभाजन का कारण नहीं बनना चाहिए। And causing falsehood to prevail. और झूठेपन को चलन में या बढ़ने का आपको दावा नहीं करने देना चाहिए। And no congregation should be ripped apart from one another. और किसी भी कलीसिया के व्यक्ति को आपको एक दूसरे को बीच से विभाजित करके अलग नहीं करना है। That will not be the work of the Holy Spirit. क्योंकि ये पवित्र आत्मा का काम नहीं है। The work of the Holy Spirit is uniting the people of God. पवित्र आत्मा का काम तो है लोगों को एक करना। Not dividing. ना कि उन्हें विभाजित करना। And so, my brothers and sisters, please listen carefully. और इसलिए मेरे भाइयों और बहनों ध्यान पूर्वक सुनिए। Jesus paid the cost of our salvation and paid the price to bringing people together. और यीशु मसीह ने हमारे उद्धार के लिए और लोगों को एकजुट और एक साथ करने के लिए उस दाम को चुकाया। By allowing himself to be ripped apart on the cross. ताकि इस आग की अनुमति देने के द्वारा कि वो खुद को उसने दे दिया कि वो मारा जाए और उसके शरीर के टुकड़े किए जाए। And it is through that brokenness he brought wholeness and church that is strong and healthy. और इस तोड़े जाने के द्वारा वो कलीसिया में भरपूरी और पर्याप्तता को लाया ताकि हम सब एक होने पाएं। And you cannot be a part of any division. और इसलिए आप किसी विभाजन का भाग नहीं बन सकते। And one of the problems was the issue of spiritual gifts. और एक समस्या थी आत्मिक वरदानों को लेकर के। And let us not forget. और आइए हम इस बात को ना भूलें। Abilities, talents, gifts, or endowment are all from God. कि योग्यताएं, तोड़े और प्रबलताएं हर एक बात परमेश्वर से आती हैं। We did not possess anything. हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। It's not ours. और यह हमारा कुछ भी नहीं है। These are heavenly gifts to us. ये तो स्वर्गीय आशीष हैं हम सब के लिए। They have come from heaven. और ये स्वर्ग से हमारे लिए आए हैं। With the knowledge and approval of God Almighty. जिसे परमेश्वर की ओर से भेजा और उसके ज्ञान के साथ भेजा गया। So none of us can boast about it. ताकि हम में से कोई भी इस बात पर घमंड ना करने पाए। This is a mistake that many prophets and many people who pray for the sick make. और यही गलती कई सारे भविष्यवक्ता करते हैं जब वो बीमारों के लिए प्रार्थना करते हैं। Oh, I have the gifts of prophecy. अरे मेरे पास भविष्यवाणी का वरदान है। I have the gifts of healing. मेरे पास चंगाई का वरदान है। I can cast out devils. और मैं दुष्ट आत्माओं को निकाल सकता हूँ। So there is this expression of I. और यहाँ पर एक ये कहना है कि मैं You cannot cast out the devil. आप कुछ नहीं कर सकते। The demons are not afraid of you. क्योंकि दुष्ट आत्माएं आपसे नहीं डरती। That is why. और इसी कारण। We mention the name of Jesus. इसीलिए आप यीशु मसीह के नाम को बोलते हैं। And it is by His blood. और ये तो इसी यीशु मसीह के लहू के द्वारा है। He defeated the devil. उसने शैतान को हरा दिया। And it is by His blood. और ये उसके लहू के द्वारा। And by His word. और उसके वचन के द्वारा। We overcome the devil. कि हम शैतान पर विजय पाते हैं। So there is nothing to boast about. और इसलिए अब कुछ भी नहीं है घमंड करने। The gifts are not yours. और ये तोहफे या वरदान आपके नहीं हैं। The gifts are God's. ये तो परमेश्वर के हैं। He has chosen you to be a vehicle, an instrument
to minister to other people through these gifts, then you give all the glory to him and him alone. और उसने आपको चुना है कि वो आप इन बातों के द्वारा दूसरों के लिए आशीष का कारण बनने पाए और दूसरों उसके नाम को महिमा मिलने पाए. Believers are these gifts are given to the believers. They are given to them. और ये वरदान तो विश्वासियों को दिए गए हैं. They didn't have. उनके पास तो ये नहीं था. None of us have. हम में से किसी के पास नहीं था. But these are given to us. लेकिन ये बातें हमें दी गईं. Therefore. और इसलिए. They are strictly not to be abused. इन्हें ध्यान हमें रखना है कि इनका शोषण हमें नहीं करना. You cannot go around saying, you know, I have this, I have that, you have nothing. हम इर्द गिर्द जाते हुए चारों ओर जाते हुए ये नहीं कह सकते मेरे पास ये है मेरे पास वो है क्योंकि हमारे पास सच में कुछ भी नहीं है. When you pray, जब आप प्रार्थना करते हैं, if some sick people are healed, अगर कुछ बीमार लोग चंगे हो जाते हैं, there is nothing that you can boast about. तब ऐसा कुछ भी नहीं है जिस पर आप घमंड करें. That healing happened because he used the name of Jesus. वो चंगाई इसलिए हुई क्योंकि आपने प्रभु यीशु मसीह के नाम का प्रयोग किया. So don't forget it. और इसलिए इस बात को भूले ना. All glory and honor to him alone. सारा आदर और महिमा उसी को मिलने पाए. Many gifted people make this mistake of attracting attention to themselves. और कई सारे ऐसे वरदान पाए हुए लोग इस गलती को करते हैं दुर्भाग्यवश कि वो अपनी ओर लोगों को खींचना चाहते हैं. So you cannot abused or misused any gift. और इसलिए आप किसी भी वरदान का शोषण या उसका गलत प्रयोग नहीं कर सकते हैं. और you know, many people misuse the gifts so that a controversy begins. और कई लोग जो है वरदानों का गलत प्रयोग करते हैं ताकि जो है अलग-अलग बातें वहां से उत्पन्न हो जाएं. But in Corinthian church, लेकिन कुरिन्थ की कलीसिया में, the gifts of God were so abused, परमेश्वर के वरदानों का इस प्रकार शोषण किया गया, that the church was about to be torn apart. ताकि कलीसिया अब तैयार था कि वो टुकड़ों में बट जाए. When people are careless, जब लोग संवेदनशील नहीं होते, and when people begin to feel proud because God is using them. और बिना सावधानी के जिएंगे और ये महसूस करेंगे कि वो घमंड को महसूस करेंगे बिना परमेश्वर के आदर को. Then they project themselves as superior to the rest of the people. और वो अपने आप को ऐसा दिखाएंगे कि वो दूसरों से कहीं बढ़कर के हैं. And that's how the divisions happen. और ऐसे ही वो विभाजन आता है. Fights begin. लड़ाइयां शुरू होती हैं. And so critical was the issue. और ये बात ये समस्या इतनी गहरी थी. That Paul dedicated 3 full chapters. कि पौलुस ने 3 पूरे अध्यायों को इसके लिए दे दिया. For what? किस लिए? To deal with the question of spiritual gifts. ताकि वो आत्मिक वरदानों के इस भाग के विषय में बात कर सके. So in order to understand this passage, और इसके लिए कि हम इस वचन के भाग को समझें, it is necessary to look into the history of spiritual gifts. ये जरूरी है कि हम आत्मिक वरदानों के इतिहास की ओर देखें. Now what you read in this Corinthian these chapters, और जिन बातों को आप इस कुरिन्थ की पत्री कुरिन्थ की पहली कुरिन्थ की पत्री में पढ़ते हैं, many people have not understood it clearly. कई लोगों ने इस बात को सही रीति से या स्पष्ट रूप से नहीं समझा. And some people think they are so gifted. और कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि वो इतना तोहफे या वरदान पा रहे हैं. They have this gift, they have that gift. और उनके पास ये भी है और वो वरदान भी है. They can prophesy. और वो भविष्यवाणी कर सकते हैं. And pray for the sick. और वो बीमारों के लिए प्रार्थना कर सकते हैं. While doing it, और ये सब करने without के without proper understanding, बिना सही समझ के, can lead that person to be very proud. ये बातें जो है उस व्यक्ति को घमंडी होने की ओर ले जा सकती है. And look down on others. और दूसरों की ओर नीचा दिखाने की. And that is how divisions happen. और ऐसे ही विभाजन शुरू होता है. And so let us look into the history of spiritual gifts. और आइए हम इन आत्मिक वरदानों के इतिहास की ओर थोड़ा देखें. The first thing we must consider. पहली बात जो हमें देखनी है. The Old Testament has foretold that God would send the Holy Spirit. कि पुराने नियम में हम देखते हैं कि परमेश्वर ने पहले से ही इस बात को कहा था कि वो अपनी आत्मा को भेजेगा. And thus bless his people with his gifts in a very special way.
और उस आत्मा के भेजे जाने के द्वारा वो अपने लोगों को खास रीति से आशीषित करेगा, खास वरदानों के द्वारा। I want to give two scripture verses. दो वचनों को मैं बोलना चाहता हूँ। Joel chapter 2 verse 28 and 29. और योएल नबी की पुस्तक उसका दूसरा अध्याय 28वां और 29वां वचन। And then. और उसके पश्चात। Acts chapter 2 verses 17 to 18. प्रेरितों के कार्य दूसरा अध्याय 17वें वचन से लेकर 18वें वचन। So what does the prophecy say in Joel? और योएल नबी की पुस्तक में भविष्यवाणी क्या कहती है? Here we are told, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. And also on my men servants and on my maid servants, I will pour out my spirit in those days. उन बातों के बाद मैं सब प्राणियों पर अपना आत्मा उडेलूंगा। तुम्हारे बेटे बेटियां भविष्यवाणी करेंगी और तुम्हारे पुरेनिये सपने देखेंगे और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे। तुम्हारे दास और दासियों पर भी मैं उन दिनों में अपना आत्मा उडेलूंगा। And the second passage, Acts chapter 2, verses 17 and 18, Pastor Mahendra will read it in Hindi. प्रेरितों का कार्य उसका दूसरा अध्याय उसका 17 और 18 वचन मैं पढ़ूंगा समय बचाने के लिए। परमेश्वर कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपना आत्मा सब मनुष्यों पर उडेलूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां भविष्यवाणी करेंगी और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे और तुम्हारे पुरनिये सपने देखेंगे। वरन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपने आत्मा में से उडेलूंगा और वे भविष्यवाणियां करेंगे। So here is a passage that revealed to us in the Old Testament. It is already been foretold by the prophets. और यहाँ पर हम वचन के इस भाग को देखते हैं, जहाँ पर पुराने नियम में पहले से ही भविष्यवाणियों के द्वारा इस बात को बता दिया गया कि परमेश्वर अपनी आत्मा को अपने लोगों पर उड़ेलेगा। And in the book of Acts, और प्रेरितों के कार्य में, you see the fulfillment of all. आप इस भविष्यवाणी के पूरा होते हुए देखेंगे। And as we know that the book of Acts is still continuing. और जैसा कि हम जानते हैं, प्रेरितों के कार्य की पुस्तक अभी भी चल रही है। So it is still here. और इसलिए पवित्र आत्मा अभी भी यहाँ पर है। The fulfillment of this Old Testament prophecy can be seen in today's experience of the church. और इसलिए योएल नबी की पुस्तक की भविष्यवाणियों का पूर्ति आज के दिन की कलीसिया में भी हम देख सकते हैं। And so it is all God's word. और यही परमेश्वर का कार्य है। So the second thing to consider is. और जो दूसरी बात हमें देखनी है वो ये है। Jesus Christ had promised. And discussed the Holy Spirit with his followers. कि प्रभु यीशु मसीह ने पवित्र आत्मा का शिक्षा के विषय पवित्र आत्मा के विषय में बताया और शिक्षा दी अपने अनुयायियों को। And he did it in great detail. और इसने यीशु ने इस बात को बड़ी गहरी रूप से बताया। When the Holy Spirit comes, जब पवित्र आत्मा आएगा, what is he going to do? वो क्या करेगा? And what can we expect? और हम क्या आशा पवित्र आत्मा से लगा सकते हैं? And my friends, that's what we are told in John's Gospel chapter 14 verses 15 to 26. और मेरे मित्रों, इसी बात को यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके 14वें अध्याय 15वें वचन से लेकर 26वें वचन तक यूहन्ना क्या बताता है? Please go home and read it. कृपया करके आप अपने घरों में इस वचन को जरूर पढ़िए। And of course you all are sitting in your own home. और आप जबकि अपने घरों में बैठे हैं। What I meant is after this before you sleep, read this passage. और मेरा मतलब यह है कि सोने से पहले वचन के इस भाग को जरूर पढ़िएगा। And then also John's Gospel chapter 16. और उसके बाद यूहन्ना रचित सुसमाचार 16वां अध्याय verses 7 to 15. 7वें वचन से लेकर 15वें वचन तक। So please read these two. कृपया करके वचन के इन दो भागों को जरूर पढ़िए। And you read that Jesus Christ was promising to his disciples that what they can expect. और यहाँ पर आप पढ़ेंगे कि यीशु मसीह अपने चेलों से वादा करता है कि वो किस बात की आशा पवित्र आत्मा से लगा सकते हैं। And after his resurrection, और उसके पुनरुत्थान के बाद, we know after the 40 more days here, he was here on earth. 40 और दिन वो पृथ्वी पर था। Then he was taken up to heaven. और उसके बाद उसे स्वर्ग में उठा लिया गया। And after 10 days, और 10 दिनों के बाद, as Jesus promised, the Holy Spirit came. और जैसे यीशु ने वादा किया था, वो पवित्र आत्मा आया।
on all these gifts mentioned began to be in operation in the church and through the church. और ये सारे वरदान जिनका वर्णन इस वचन के भाग में है वो कलीसिया के जीवन में और कलीसिया के द्वारा दिखने लगे. Jesus told them how the Holy Spirit would provide signs and also protection for them. और यीशु मसीह ने उनको बताया कि कैसे पवित्र आत्मा चिन्ह और चमत्कार और सुरक्षा को उनके लिए देगा. Let us look into Mark's chapter 16. और मरकुस रचित सुसमाचार उसका 16वां अध्याय. And verses 17 and 18. और 17वां और 18वां वचन. What do we read there? And these signs will follow those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues. They will take up serpents. And if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick and they will recover. विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होंगे कि वो मेरे नाम से दुष्ट आत्माओं को निकालेंगे, नई भाषा बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे और यदि वे प्राणनाशक वस्तु भी पी जाएं तो भी उनकी कुछ हानि ना होगी. वे बीमारों पर हाथ रखेंगे और वे चंगे हो जाएंगे. He also promised the Spirit's permanent baptism and endowment of power. और यीशु मसीह ने पवित्र आत्मा का स्थाई बपतिस्मा और हमारे संग स्थाई वास का भी वादा किया है. This we will read as Jesus promised in Acts chapter 1 verses 5 and 8. और इस बात को हम प्रेरितों के कार्य उसके पहले अध्याय 5वें और 8वें वचन में पढ़ेंगे. Go ahead. क्योंकि यहूदा ने तो पानी में बपतिस्मा दिया है परंतु थोड़े दिनों के बाद तुम पवित्र आत्मा से बपतिस्मा पाओगे. 8वां वचन, परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ्य पाओगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और समारिया में और पृथ्वी के छोर तक मेरे गवाह होंगे. Here is the promise given by the Lord Jesus Christ himself. और यहां पर एक वादा है जो यीशु मसीह ने खुद दिया है. And what was going to happen? कि क्या होगा? So from the day of Pentecost. और इसलिए पेंटेकोस्ट के दिन से the Holy Spirit came down from heaven. And he never departed from the church since then. पवित्र आत्मा स्वर्ग से उतर आया कलीसिया के ऊपर और तब से लेकर अभी तक पवित्र आत्मा का गया नहीं है. So what we read in the book of Acts? और जिस बात को हम प्रेरितों के कार्य में पढ़ते हैं? Many chapters are being added even today. कई सारी पत्रियां और कई सारे अध्याय उसमें और जुड़े जा रहे हैं. As Jesus promised. जैसे यीशु ने वादा किया. Those who believe in him. जो उस पर विश्वास करेंगे. The same work. They too shall do what Jesus did. वो भी वैसे ही काम करेंगे जो यीशु ने खुद किए. In fact, they will do even greater work. यहाँ तक कि वो यीशु से बढ़कर करेंगे. That is his promise. और यही यीशु का वादा है. My friends, मेरे मित्रों, the day I believe in miracles. जिस दिन मैं प्रभु के चमत्कारों पर विश्वास करता हूँ. And I expect to experience and also help people to experience the supernatural miracles. और लोगों को ये मौका देता हूँ, उनकी सहायता करता हूँ कि वो भी आत्मिक वरदानों और चिन्ह और चमत्कारों का अनुभव करें. But it will not be by the works of any human power. लेकिन याद रखिए ये किसी मानवीय सामर्थ्य शक्ति के द्वारा नहीं. It will be the work of the Holy Spirit. ये तो पवित्र आत्मा का काम होगा. Hallelujah. Hallelujah. So let us expect it. और आइए इस बात की आशा हम लगाएं. And let us give God all the glory when some signs and wonders happens in the ministry. और इसलिए परमेश्वर को हम सारा आदर और महिमा दें जब हमारी सेवा में कोई चिन्ह और चमत्कार होते हैं. The third thing is. तीसरी बात. The coming of the Holy Spirit was an extraordinary phenomenal experience. पवित्र आत्मा का आगमन हमारे लिए एक ऐसा अनुभव था जो हमारी समझ के परे और हमारे आयाम से कहीं बढ़कर था. That it actually launched the greatest movement the world has ever known. कि उस पवित्र आत्मा के आगमन से इस संसार ने एक ऐसे चलन को देखा जो उसने पहले कभी कहीं नहीं देखा या सुना था. What is that movement? और वो चलन क्या था? Christianity itself. और वो थी मसीहत. The Christian movement. और वो था मसीहत का चलन. The church is not a denomination. याद रखिए कलीसिया कोई संस्था नहीं. It is not a religion. ये कोई धर्म नहीं. We are not religious people. हम कोई धर्म धर्म के लोग नहीं. But it is a movement. लेकिन ये एक चलन है. It is a movement
that began on the day of Pentecost. ये एक ऐसा चलन है जिसकी शुरुआत पेंटेकोस्ट के दिन हुई. That people today can have a personal relationship with the Lord God Almighty through faith in Jesus Christ. ताकि लोग आज के दिन सर्वशक्तिमान परमेश्वर के संग आमना सामना और उसका व्यक्तिगत अनुभव कर सके उसके पुत्र प्रभु यीशु के द्वारा. So Christianity is not a movement. I'm not a religion. और इसलिए याद रखिए कि मसीहत या ईसाईयत कोई धर्म नहीं. It is a movement started by the Holy Spirit. लेकिन ये तो एक चलन है जिसकी शुरुआत पवित्र आत्मा ने किया. Hallelujah. Hallelujah. And all the promises made by God in the Old Testament and by Jesus Christ concerning the Holy Spirit. और वो सारे वादे जो प्रभु यीशु मसीह ने के विषय में और पवित्र आत्मा के विषय में पुराने नियम में किए गए. And the special gifts of the Holy Spirit. और पवित्र आत्मा के खास वरदानों के विषय में. We witnessed for the very first time on the day of Pentecost. उनका अनुभव, उनकी गवाही हमने देखी पेंटेकोस्ट के दिन में पहली बार. As Jesus promised. और जैसे यीशु ने वादा किया. Wait in Jerusalem. कि यरूशलेम में इंतजार करना. Do not depart from Jerusalem until the Holy Spirit shall come. और वहां से तब तक ना जाना जब तक पवित्र आत्मा तुम पर ना आए. And that day came. और वो दिन आया. On the 10th day of the year. और वो दसवां दिन जब वो वहां ऊपरी कोठरी में मौजूद. And that happened to be the 50th day of the resurrection of Jesus Christ. और वो यीशु मसीह के पुनरुत्थान का 50वां दिन था. Oh, what a wonderful experience. और वो कितना अद्भुत अनुभव था. His special gifts of ministry we witnessed for the very first time on the day of Pentecost. और उसके खास वरदान जो सेवा के लिए उसने कलीसिया को दिए हैं पेंटेकोस्ट के दिन उसका अनुभव पहली बार हमने किया. Yeah. You know in Genesis chapter 11. ये उत्पत्ति की पुस्तक 11वां अध्याय. We read about the confusion of languages. कि कैसे परमेश्वर भाषाओं की का अलग-अलग करने की जो प्रणाली थी उसको ले आया. Man in his pride and in his arrogance against God. मनुष्य अपनी कठोरता और अपने घमंड में परमेश्वर के विरुद्ध. And instigated by the devil himself. और शैतान के द्वारा प्रभावित करने के द्वारा. Contrary to God's plan, परमेश्वर की योजना के विरुद्ध, they wanted to thwart God's plan and everybody must live in the same premises and speak the same language. और वो परमेश्वर की योजना को बंद या रोकना चाहते थे, नष्ट करना चाहते थे, एक ही भाषा और एक ही जगह रहना चाहते थे. So under Nimrod, they started building a tower, a city, not the tower, a city. और निम्रोद की अगुवाई में उन्होंने एक शहर को बनाना शुरू किया. And in the center of the city. और उस शहर के बीच में. They were trying to build a tower. वो एक इमारत को, एक खंबे को खड़ा कर रहे थे. Their plan was that tower will be the center, and around that tower, everybody live together. कि वो खंबा उस शहर के मध्य में होगा और उस खंबे के चारों ओर इर्द गिर्द सब बसेंगे. Speaking the same language. और वो एक ही भाषा बोलेंगे. Because there was only one language. क्योंकि एक ही भाषा थी. And they started the work. और ने काम को शुरू किया. And God looked down from heaven. और परमेश्वर ने स्वर्ग से नीचे देखा. And he realized that left to themselves, this humanity will completely throw out God from their life. कि अगर मानवता को अकेले छोड़ दिया जाए तो अपने जीवनों से ये सच में परमेश्वर को पूर्ण रूप से समाप्त कर देंगे. So he came down. और इसलिए परमेश्वर नीचे उतरा. He confused the language. और उनकी भाषाओं को तितर बितर या बदल डाला. And my friends, that is the beginning of all the languages. और वहीं से सारी भाषाओं का शुरुआत हुआ. They all started speaking different languages. और वो सब अलग-अलग भाषाओं को बोलना शुरू कर दिए. So one could not understand the other. कि एक दूसरे को समझ नहीं पाया. Then shouting started. और वहाँ चिल्लाना शुरू. Fighting started. लड़ाई शुरू हुई. Quarrel started. और झगड़े शुरू हुए. They started hitting at each other. एक दूसरे को मारना शुरू. And they separated. और वो अलग होना शुरू. All the language groups. और अलग-अलग भाषा के लोग अलग-अलग जगह जाना शुरू. They went all over the planet. और वो पृथ्वी के अलग-अलग छोर पर जाकर बस गए. That was God's plan. और ये परमेश्वर की योजना. God told Adam and Eve, you have authority over the planet Earth, and you fill the earth.
कि परमेश्वर ने आदम और हवा से कहा कि इस पृथ्वी के ऊपर तुम्हारा अधिकार होगा और तुम आशीष, मैं तुम्हें आशीष देता हूं कि तुम इस पूरी पृथ्वी पर भलो पुरो और इसे भर दो. But what these people were doing? और ये लोग क्या कर रहे थे? No, don't go from each other. एक दूसरे से आप इधर-उधर ना जाओ. Live in one place. हम एक ही स्थान पर. That was contrary to God's plan. लेकिन ये परमेश्वर की योजना के विरुद्ध था. And because he confused the language, और क्योंकि परमेश्वर ने उनकी भाषा को तितर-बितर, they were scattered all over. वो पूरे पृथ्वी पर भटकने लगे. That is how we have all so many thousands of languages. और इसीलिए अब हमारे पास हजारों की संख्या में भाषाएं. People are everywhere. और हर जगह लोग पाए जाते हैं. But on the day of Pentecost, लेकिन पेंटेकोस्ट के दिन, what happened? क्या हुआ? The Holy Spirit gathered all the languages. पवित्र आत्मा ने सारी भाषाओं को इकट्ठा किया. There were about 16 nationalities with 16 or 17 different language groups. और वहां पर 16 अलग-अलग राष्ट्रों के लोग मौजूद थे जो 16 अलग-अलग भाषाओं को बोलते. And when the Holy Spirit came upon the disciples, लेकिन जब पवित्र आत्मा चेलों के ऊपर आया, they began to speak in tongues. वो अन्य भाषा में बोलने लगे. And the speakers were the followers of Christ. और ये बोलने वाले प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलने वाले लोग. The speakers could not understand. और ये बोलने वाले नहीं समझ पाए. But the listeners, लेकिन सुनने वाले, who consisted of these 16 language groups, जिसमें ये 16 राष्ट्रों की अलग-अलग भाषाओं से लिए लोग थे. Each group began to hear in their own language. हर समूह ने अपनी भाषा में उन्हें सुना. That is the supernatural miracle of Pentecost. और ये था एक भिन्न चमत्कार उस पेंटेकोस्ट के दिन का. His special gifts of ministry we witnessed for the very first time on the day of Pentecost. और सेवा के लिए उसके आत्मिक वरदानों का अनुभव हमने पहली बार पेंटेकोस्ट के दिन देखा. And the fourth thing was, और जो चौथी बात थी, before Christ, whenever God called anyone for a particular ministry, और यीशु मसीह से पहले जब कभी भी परमेश्वर ने किसी एक व्यक्ति को सेवा के लिए बुलाया, he also gave them a special endowment. तब परमेश्वर ने उसे खास रीति से सशक्त भी बनाया, and the gifts to do God's ministry. और उन्हें वो तोहफा और वरदान भी दिए कि वो परमेश्वर की सेवा को पूरा करे. But since Christ, लेकिन यीशु मसीह के बाद से, and since the day of Pentecost, और पेंटेकोस्ट के दिन के बाद से, there is one difference. सिर्फ एक ही अंतर है. Every believer is called and gifted by God to minister. हर एक विश्वासी को बुलाया गया है और हर एक विश्वासी को परमेश्वर की ओर से आत्मिक वरदान मिला है. That's what Pentecost is all about. और यही पेंटेकोस्ट की परिभाषा है. When the Holy Spirit comes, जब पवित्र आत्मा आता है, you remember the prophecy in Joel? और योएल नबी की पुस्तक में आप उस भविष्यवाणी को याद करिए. Every group of humanity is involved in the ministry. मानवता का हर एक समूह सेवा में लग जाएगा. The prophets, और भविष्यवाण भविष्यवक्ता है. And the handmaiden, और वहाँ servants, और वहाँ पर दास है. And men and women, और पुरुष और महिलाएं. Young people and elderly people, और वहाँ पर जो है वृद्ध और जवान है. Everyone is endued with the power, और हर एक को पवित्र आत्मा अपने सामर्थ्य से भर देगा. To do different ministries, ताकि वो अलग अलग सेवाओं को कर पाए. But all for the building up of the church of Jesus Christ. लेकिन ये सारी सेवा कलीसिया को बनाने के लिए जो प्रभु यीशु मसीह की. And every believer is called and gifted by God to minister. और इसलिए हर एक विश्वासी को परमेश्वर ने बुलाया और वरदान से सुसज्जित किया है. That is what Pentecost is. और यही पेंटेकोस्ट है. And fifthly, पांचवी बार, Paul in his letters discusses the Holy Spirit. पौलुस अपनी पत्री में पवित्र आत्मा के विषय में वार्तालाप करता है. Not only the Holy Spirit, but his special gifts. ना केवल पवित्र आत्मा, लेकिन पवित्र आत्मा के खास वरदान. These gifts are given for what? और ये वरदान किस लिए? For ministry in great detail. ताकि इस सेवा को और विस्तार से किया जा सके. And my friends, और मेरे मित्रों, as we conclude today's study, this introductory part, जैसे कि आज के इस अध्ययन को हम समाप्त करते हैं, जो कि आज के शीर्षक का, I'm going to give you some scripture verses. मैं आपको कुछ वचन दूंगा. Write it down. कृपया करके ने लिख ले. And you read, please read. कृपया इन वचनों को सोने से पहले जरूर पढ़िएगा. Romans chapter 8 verses 1 to 17. और रोमियों की पुस्तक उसका आठवां अध्याय 1 से लेकर 17वां वचन.
Galatians chapter 5 verse 16 to 21. गलातियों की पत्री पांचवा अध्याय 16वें वचन से लेकर 21वें वचन. And again Galatians chapter 5 verse 22 to 26. और फिर से गलातियों की पत्री पांचवा अध्याय 22वें वचन से लेकर 26वें वचन तक. Romans again chapters 12 verses 6 to 8. और रोमियों की पुस्तक उसका 12वां अध्याय 6वें वचन से लेकर 8वें वचन तक. 1 Corinthians chapter 12 verses 1 to 11. पहला कुरिन्थियों उसका 12वां अध्याय पहले वचन से लेकर 11वें वचन तक. Ephesians chapter 4 verses 7 to 16. और इफिसियों की पत्री 4वां अध्याय 7वें वचन से लेकर के 16वें वचन तक. Why these scripture verses are important? और क्यों ये वचन जो मैं आपको दे रहा हूं ये जरूरी है? My friends, every point that I bring out, it is supported and confirmed by God's word. हर एक बात जो मैं आपके सम्मुख रखता हूं वो परमेश्वर के वचन के द्वारा उसको रखता हूं और वो साबित होता है. These are not my own ideas. ये मेरे विचार नहीं है. This is what the scripture teaches us. ये तो वचन है जो हमें सिखाता है. So the scripture clearly teaches that there are spiritual gifts. और इसलिए ये वचन हमें सिखाता है कि ये आत्मिक वरदान हैं. That's what these verses, these references I gave you reveal. और ये वचन जो मैंने आपको पढ़ने के लिए दिए ये इसी बात को प्रकाशित करें. The Holy Spirit came. कि पवित्र आत्मा आया. And he brought his spiritual gifts along with him, and those who are baptized in the Holy Ghost and power, they are used of God to manifest these gifts for the edification and strengthening and building up of his church. कि पवित्र आत्मा आए और अपने संग अपने आत्मिक वरदानों को लेकर के आया और जो कोई पवित्र आत्मा से नया जन पाकर पवित्र आत्मा से भरा हुआ है पवित्र आत्मा अपना वरदान उन्हें तोहफा के रूप में देता है ताकि वो कलीसिया को शुद्ध और परिपूर्ण बनाने के लिए इसका प्रयोग करे. Now this is going to be a very interesting study. और ये एक बड़ी रोमांचक अध्ययन रहेगा. What are the gifts? ये तोहफा वरदान क्या है? How are they to be used? और कैसे उनका प्रयोग करना है? And who are qualified to be used? और कौन योग्य है जो उनका प्रयोग करे? And how we can misuse it? और कैसे हम इनका दुरुपयोग कर सकते हैं? And draw God's wrath upon such people. और परमेश्वर के न्याय और दंड को अपने ऊपर बुलाते हैं. But let these studies be a great blessing to all of us. होने दे ये अध्ययन हम सब के लिए एक बड़ा आशीष का कारण. And you shall be filled with that knowledge of God. और आप परमेश्वर के ज्ञान से भर जाएंगे. And you can make yourselves available to the Holy Spirit who can use you to manifest these gifts. और आप पवित्र आत्मा का प्रयोग कर सकते हैं. पवित्र आत्मा आपका प्रयोग करेगा ताकि आप इन वरदानों को दिखाने पाए. God's blessing be upon you. परमेश्वर का आशीष आप सबके ऊपर. These are wonderful days. और ये अद्भुत दिन है. And as we come drawing ourselves nearer to the end of this age. और जैसे हम अपने आप को इस युग के अंत की ओर बड़े लेकर चलते हैं. These manifestations also will increase. ये प्रकाशन और बढ़ते चले जाएंगे. But I warn you. लेकिन मैं आपको चेतावनी देता हूँ. The false teachings concerning this same thing also will increase. कि झूठी शिक्षाएं इन सारी बातों के प्रति भी बढ़ती चली जाएंगी. So don't be carried away. और इसलिए इन बातों में ना फंसे. There are so many like that today. और कई सारे ऐसे लोग मौजूद हैं. And don't be misled. और इसलिए गलत जगह आप ना जाएं. So please don't miss these studies. और इन शिक्षाओं का जरूर भाग. And invite others to listen. और दूसरों को भी न्योता दें कि वो इसमें जुड़े. And bless them. और वो भी आशीष पाएं. God's blessing be upon you. परमेश्वर का आशीष आप सबके ऊपर. Holy Spirit of God. परमेश्वर के पवित्र आत्मा. As we begin to study these precious topic. जैसे हम इन बहुमूल्य शीर्षकों को विषयों को पढ़ना शुरू करते हैं. Enlighten our mind. हमारे मनों को प्रकाशित कर. Give us the proper understanding. हमें सही समझ दे. So that we will not be misled. ताकि हम गलत फहमी में ना पड़े. That misleading can cause us to misuse the gifts. ताकि हम गलत फहमी में पढ़कर गलत रीति से वरदानों का प्रयोग So protect us. इसलिए हमारी रक्षा कर. And protect your church as well. अपनी कलीसिया की भी रक्षा. At the same time. और साथ ही साथ. But genuinely, as the Holy Spirit begins to use us, let it really bless the church. और जब पवित्र आत्मा हमारा प्रयोग करता होने दे वो कलीसिया के लिए आशीष का कारण. Thank you, Lord. धन्यवाद पिता. Hallelujah. Glory and honor and praise to you. सारा आदर और महिमा हम आप ही को देते हैं. In Jesus name. यीशु के नाम. आमेन. आमेन.
God bless you, brothers and sisters. भाई और बहनों, परमेश्वर आप सबको आशीष दे। And may I encourage all of you to, as an entire family, sit and listen. और मैं आप सबको प्रोत्साहित करूंगा कि आप पारिवारिक रूप से बैठकर इस अध्ययन का भाग Set aside that cell phone for a few minutes. और कुछ समय के लिए आप उस मोबाइल फोन को अपने से दूर कर दीजिए। Let us learn. और आइए वचन से सीखें। And nobody should complain. I didn't know this. I didn't know that. और कोई भी ये शिकायत ना करे, मुझे ये नहीं पता, मुझे वो नहीं पता। Our young people must listen. हमारे जवानों को सुनना है। And God bless you. परमेश्वर आप सबको आशीष दे। Amen.